तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो हमारी रोड़ी से शुरुआत होगी आज। देख लो रोड़ी के ढोट तसला पटक दियो गए है। वो मशीन खड़ी है दूर। ये दिनेश मेंबर साहब जो कि बिछोर के हैं हमारे सीनियर मिस्त्री। इनने अपनी जंग की तैयारी कर ली है। स्वाफी वाफी बांध के सिर में देख लो। हैंडल उठा लियो। अब मारेगो हैंडल और मिक्सचर स्टार्ट करेगो और हमारी जंग की शुरुआत हो चुकी है अब से और शाम तक।